एच यू पैनल और इसको हम ऑपरेट करते हैं। अभी हम मैनुअल चलाने के लिए इसको 2 नंबर पे लगाएंगे और ग्रीन बटन दबाना पड़ता है, तो ये मैनुअल में ऑन हो जाएगा। अभी ये मैनुअल में चलेगा। अगर 1 नंबर पे इसको कर देंगे तो ये ऑटो में चलेगा, लाइट आते ही ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। अब मैनुअल में चलाने के लिए इसको आगे चलाना पड़ता है लाइट जाने के बाद। और ये लगा है सब 0 टेम्परेचर एंड RH के लिए। अभी ये कूलिंग का छोड़ा नहीं है टेम्परेचर। अभी आउटडोर इसका 2 मिनट बाद ऑन होगा।